गुड मॉर्निंग गाइस। अभी हम जा रहे हैं टाटा मोटर्स के सर्विस सेंटर। एक अनएक्सपेक्टेड इशू आ रहा है हमारी नेक्सॉन ईवी में, जो भी हमने रिसेंटली नोटिस करा है। सो बेसिकली हो क्या रहा है कि जब हम कार को ड्राइव कर रहे हैं और जैसे एक्सेलरेट कर रहे हैं, उसके बाद जैसे ही हम एक्सेलरेटर छोड़ते हैं, जब कार रीजन के लिए जाती है, तो कुछ फ्रंट सेंटर में से अजीब सी कटर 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 के आवाज़ आ रही है। उसका क्लिप मैं अभी डाल दूंगा, तो आप उसमें आवाज़ सुनेंगे। बीच बीच में थोड़ा स्टैटिक है, तो असुविधा के लिए खेद है। तो वो अभी हम नेक्सॉन में टाटा में चेक कराने जा रहे हैं। तो जैसे कि आपने सुना, वो आवाज़ जो कट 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 करके आ रही है, अब हमें नहीं पता वो आवाज़ मोटर की है या वो आवाज़ सस्पेंशन से आ रही है। बट ये ज़्यादा प्रोमिनेंट तब होती है जब आप 20 किलोमीटर्स तक की स्पीड पे जाते हैं और उसके बाद एक्सेलरेटर छोड़ते हैं। तो लोकल में तो वो काफ़ी ज़्यादा अनोइंग होती है। प्लस कई बार हमारे को पेडल में और जो फ्लोर है उसमें भी फील होती है। तो होपफुली कोई चीज़ मेजर ना हो। वो अभी जाके चेक कराते हैं और कोशिश करेंगे अंदर फिल्म करने की, पर आजकल ज़्यादा डीलरशिप्स में करने नहीं देते हैं। तो जितना हो सकेगा करेंगे, बाकी कुछ भी इम्पोर्टेंट होगा तो वो हमेशा की तरह आपके साथ शेयर करते हैं। तो अभी चलते हैं और देखते हैं कि वो क्या कहते हैं इसके बारे में। सो गाइस, कार हमने दे दी थी अभी सर्विस को। अब हम वापस जा रहे हैं, क्योंकि जब कार दी थी तो उस टाइम तक वो उसको अंदर लेके नहीं गए थे सर्विस सेंटर को, क्योंकि लाइन बहुत लंबी थी। तो हमने सोचा कि लंच के बाद ही वो काम स्टार्ट करेंगे, तो हम थोड़ा वेट कर लेते हैं। तो जो अभी उन्होंने टेस्ट ड्राइव लिया है, उसमें अभी जो इनिशियल उनके वो है, वो कह रहे हैं कि सस्पेंशन से रिलेटेड कुछ इशू लग रहा है, जिसमें या तो कोई बुशिंग वगैरह होती है, जो रबर का कंपोनेंट है वो कुछ ख़राब हो गया है। तो उसको चेक करेंगे। अगर कोई चीज़ उसमें कह रहे हैं कि कोई जैसे कोई आर्म्स है जो व्हील को कनेक्ट करते हैं, उसका नट बोल्ट्स वगैरह चेक करेंगे कि कोई चीज़ लूज़ तो नहीं है। उनका कहना है कि मोटर रिलेटेड कोई इशू उनको लग नहीं रहा है। तो अब जाके देखेंगे। अभी वो कार को जो लिफ्ट होती है उस पर चढ़ाएंगे और उसके बाद उसको इंस्पेक्शन करेंगे। तो मैं जाके देखता हूँ कि वो क्या अपडेट देते हैं। प्लस सनरूफ की जो लिड है, प्लस वो जब से हमने सनरूफ की वो उतारी थी, जो उसमें प्लास्टिक की कवरिंग आती है, उसके बाद से फॉर सम रीज़न सनरूफ का जो शेड है वो आवाज़ करना शुरू हो गया है। और जो पैसेंजर साइड की सीट है वो थोड़ी स्क्वीकी सी चू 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 कर दिया। तो वो भी हमने उनको बता दिया था, तो वो भी वो चेक कर लेंगे। तो बाकी देखते हैं वहाँ पे जाके कि अभी क्या प्रोग्रेस है। उसके बाद देखता हूँ, अगर मैं वहाँ के शॉट्स दिखा पाया तो वहाँ पे जाके भी आपको फिर अपडेट दूँगा। ओके, सो अभी हम आए वापस अपनी फ़र्स्ट टेस्ट ड्राइव लेके। तो अभी भी कार में वो प्रॉब्लम है, और इन्होंने कहा था कि इन्होंने ग्रीसिंग वगैरह करी है कुछ, बट सो फार अभी वो सेम प्रॉब्लम है कि जब आई डोंट नो, मोटर का इशू नहीं है, इतना तो कंफर्म है, वो सस्पेंशन से ही कहीं पर आवाज़ आ रही है। तो अभी फर्स्ट ड्राइव हो चुकी है, उसी में दिक्कत है। देन अब हम दोबारा जाएंगे, कार को अंदर लेके जाएंगे और दोबारा चेक करेंगे कि क्या इशू है और कैसे इसको फिक्स किया जा सकता है। तो देखते हैं कि वो क्या करते हैं, तो उसके बाद आपको दूसरा फिर से अपडेट देता हूँ। हम आ चुके हैं घर, और अभी जो इनिशियल रिजल्ट्स हैं कार के, वो काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री लग रहे हैं, क्योंकि अभी जो आवाज़ है वो बहुत ही ज़्यादा कम हो गई है। एंड आई फील कि थोड़ा और ड्राइव करेंगे तो वो और कम हो जाएगी।
तो अगर आपको मैं समझाऊं कि बेसिकली हमने वहाँ पे किया क्या, तो आफ्टर फर्स्ट ड्राइव, क्योंकि वो फिर टेस्ट ड्राइव जो हमने वहाँ से जब मैं पहुँचा था उसके बाद ली थी, तो वो कार में स्टिल वो इशू था। तो उसके बाद हम गए, हमने फिर से कार को लिफ्ट पे लगाया, और उसके बाद जो कार के 2 कंट्रोल आर्म होते हैं बोथ साइड्स, उसका मैं स्क्रीनशॉट डाल दूंगा। तो उन कंट्रोल आर्म में जो नट्स थे उनको वहाँ पे खोला, और वहाँ पे आई थिंक रबर की बुशिंग्स थी, तो वहाँ पे उन्होंने काफ़ी ग्रीस लगाई। और उसके बाद एक सी माउंट होता है, आई थिंक उसके ऊपर मोटर रेस्ट कर रही होती है। तो कभी भी जब आप कार को ड्राइव कर रहे होते हैं, तो अगर मोटर जब एक्सेलरेट डी एक्सेलरेट करते हैं, तो मोटर कभी आगे पीछे होती है, तो वो जो सी माउंट होता है वही उसको सपोर्ट देता है, उसको कुशन करता है। तो उसके सी माउंट के अंदर भी बुशिंग होती है, तो उन्होंने उसको भी खोल के उसके अंदर काफ़ी ग्रीसिंग करी। तो जब वो करने के बाद, और 1-2 पॉइंट्स और थे, बट वही मेन एरिया से जहाँ पे उन्होंने ग्रीसिंग करी, उसके बाद हम दोबारा टेस्ट ड्राइव पे गए। और जब हम टेस्ट ड्राइव पे गए, देन अगेन जैसे ही निकले फिर वो आवाज़ आ रही थी। बट हमने थोड़ी देर ड्राइव करा, और उसके बाद हमने क्या कहते हैं, वापस जब हमने टर्न करा, तो हमने देखा कि थोड़ी देर ड्राइव करने के बाद वो आवाज़ चली गई है। तो मतलब काफ़ी कम हो गई थी। तो उन्होंने कहा कि जो ग्रीस है उसको सेटल इन होने में, अपने प्लेस लेने में थोड़ा टाइम लगता है, वो जैसे जैसे मूवमेंट होती रहेगी वैसे वैसे वो उस एरिया के अंदर सीप इन होती रहेगी। तो अब वो अगर हो रही है तो इसलिए आवाज़ कम होती जा रही है, तो आप थोड़ा टाइम इसको ड्राइव करिए, नहीं होता फिर हम देखेंगे। तो उसके बाद जब मैं घर के लिए निकला, तो वहाँ पे मैंने जब ड्राइव करा, तो मैं पूरे रास्ते टेस्ट करता रहा उसको, तो वो आवाज़ नहीं आ रही थी। तो इसका मतलब कि इशू उन दोनों में से किसी चीज़ में था। ज़्यादातर मुझे वो जो सी माउंट था उसका इशू लग रहा था। तो उसमें भी क्योंकि बुशिंग्स वगैरह होती हैं, तो उस पे भी उन्होंने जब ग्रीस लगाई उसके बाद वो ठीक हो गया। तो आई थिंक ये क्योंकि हमारा वेदर थोड़ा डस्टी ज़्यादा है, और या तो वो जो बुशिंग्स है वो ड्राई हो गई जल्दी। बट उन्होंने कहा, जब मैंने उनसे पूछा कि क्या ये और कार्स में भी प्रॉब्लम है, उन्होंने कहा नहीं, ये हमने पहली ईवी देखी जिसमें ये इशू आया है। सो कोई ऐसा मेजर इशू नहीं है। बट व्हाट आई रिकमेंड इज कि अभी कभी भी आप अपनी 10,000 या 15,000 किलोमीटर वाली सर्विस कराने जाते हैं, भले ही आपकी गाड़ी में आवाज़ आ रही हो या ना, सो आई रिकमेंड कि 15,000 वाली सर्विस में आप अपनी तरफ से इनिशिएटिव लेके आप उनको बोल दीजिए कि आप इन जगहों पे हमारी थोड़ी ग्रीसिंग कर दीजिए। क्योंकि वही मुझे लग रहा है कि वही वाले एरियाज़ हैं जहाँ पे वो ड्राई होने के चांसेस ज़्यादा ही रहते हैं, क्योंकि ओपन में रहता है और उससे वो आवाज़ आती है। तो बेसिकली ये सल्यूशन था उसका। सेकंड वालों में उन्होंने अच्छी तरह करी, मेरे साथ टेस्ट ड्राइव पे भी गए। तो ओवरऑल आई एम सेटिस्फाइड। फ़िलहाल अभी कोई भी इशू नहीं है। अगर ये दोबारा इशू कोई क्रॉप अप होता है तो मैं आप लोगों के साथ दोबारा शेयर करूँगा। और बाकी रहा सनरूफ का, जो मैंने आपको पहले इशू बताया था, तो वो सनरूफ वाला भी रिजॉल्व हो गया। उन्होंने पता नहीं क्या टाइट किया था या उसको कैसे एडजस्ट करा था, तो वो सनरूफ के शेड की भी अब आवाज़ नहीं आ रही है। और सीट की आवाज़ यूजुअली तब आती थी जब कोई बैठा होता था साथ, तो अभी कोई पैसेंजर था नहीं, तो इसलिए मैं उसको टेस्ट नहीं कर पाया। बट उसको भी मैं टेस्ट करूँगा, और अगर कुछ हुआ तो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। कुछ इन्फॉर्मेशन जो आपके साथ मैंने शेयर करी है यूज़फुल होगी। और अगर आपको भी ये इशू आ रहा होगा, तो आपके पास एक सल्यूशन है जो आप फिक्स करा सकते हो, तो आप इस चीज़ को थोड़ा माइंड में रखें, देखते रहे कि अगर ये इशू है या नहीं। बाकी 11 मई को नई नेक्सॉन ईवी मैक्स लॉन्च हो रही है। एज अ ओनर मैं थोड़ा डिसअपॉइंटेड भी हूँ, बट एक्साइटेड भी हूँ कि क्या नए नए फीचर्स आएंगे उसमें। और काफ़ी जो अभी तक मैंने ट्रेलर्स देखे उसमें बड़े अच्छे अच्छे उन्होंने जो हमने, अगर आपने मेरी एक वीडियो देखी होगी जो आई थिंक मैंने डिसलाइक्स अबाउट नेक्सॉन ईवी बनाई थी, तो उसमें जो मैंने पॉइंट्स पे मैंने टच किया था, उनमें से बहुत सारी चीज़ें उसमें उन्होंने सॉल्व करी है और उसको चेंज करा है। तो बहुत अच्छी चीज़ है कि टाटा फीडबैक कस्टमर का सुन रहा है। सो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। और जो नई नेक्सॉन है उसके बारे में आपके क्या ओपिनियन है वो मेरे को कमेंट में शेयर करें, और ज़रूर बताएं कि आपके हिसाब से इसका एक्सपेक्टेड प्राइस पॉइंट क्या होगा। सो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगेन थैंक यू सो मच फॉर सपोर्टिंग द चैनल, और एंड आई विल सी यू